आरुषि तुम यहाँ क्या कर रही हो? दो गली के चौकीदार, तेरी हिम्मत कैसे हुई मैम को नाम से मिलाने की? और ऊपर से तुम मैम को टच भी कर रहे हैं। मैडम आपने मुझे थप्पड़ क्यों मारा? थप्पड़ ना मारूं तो क्या आदमी मारूं? तभी मैम कहती हैं, तुमने हाथ कैसे उठाया? अंकल मैंने आपको पहचाना नहीं। फिर सिक्योरिटी गार्ड कहता है, बेटा मैं तुम्हारा पीटी टीचर था। फिर मैम को याद आ जाता है, आप सिक्योरिटी गार्ड की क्यों जॉब कर रहे हैं सर? आप मुझे 2 घंटे बाद मेरे ऑफिस में मिलना, अभी मुझे थोड़ा काम है। तभी सिक्योरिटी गार्ड ऑफिस में चला आता है और कहता है, बेटा आपने मुझे बुलाया था। तभी लड़की कहती है, सर आप सिक्योरिटी गार्ड हैं तो मेरी रेपुटेशन खराब हो जाएगी। फिर आगे जो हुआ आप देखकर चौंक मुझे जाओगे। इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज तुम्हें 3 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। बस तुम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट में जय माता जी लिख देना। तभी मैम अपने सर को कंपनी का मैनेजर बना देते हैं और सर बहुत खुश हो जाते हैं।